हाउ टू ग्राइंड चीज़ल। आज सीखेंगे चीज़ल ग्राइंडिंग कैसे किया जाता है। इसे वो एंगल में रखा जाता है जो चीज़ल का पोजीशन है, उसी पोजीशन में उसको कटिंग किया जाता है, मतलब उसको धार किया जाता है, शार्प किया जाता है। ये हमारी ग्राइंडिंग मशीन है। अभी उसको धार हो गया, अभी उसको पानी डाला जा रहा है, हीट हो जाता है, इसके लिए पानी डाल दिए, फिर से ग्राइंड करने जाएंगे। शार्पनेस है ना एकदम एकदम फिक्स होनी चाहिए, अच्छे से होनी चाहिए। मटेरियल कट करने के लिए ये सेफ्टी इम्पोर्टेंट फॉर वर्कशॉप। आज ग्राइंड किया चीज़ल, डॉट पंच, और ये है हमारी ड्रिल बिट। नेक्स्ट वीडियो में ड्रिल बिट ग्राइंड करेंगे। पावर ऑफ पीटर। सब्सक्राइब फॉर मोर वीडियो एंड ब्लॉग्स।